यहाँ पर दूसरा दिन हो चुका है और कल रात को मैंने जिस जेसीबी को हाथ लगाया था वो आज काम कर रहा है। आप लोग देख ही सकते हो। एक बार इसकी आवाज सुनो, एक बार पावर का अंदाजा लगाओ। इसमें बहुत ज्यादा पावर होती है। आप लोग समझ ही सकते हो, देख ही सकते हो। इसने एक रोड को उखाड़ दिया, मतलब इसमें क्या पावर होती होगी। ये देखो, कई लोग कल रात को मैं जब आया था तब जेसीबी कुछ इस साइड पे खड़ा था और मैंने इस वाले को हाथ लगाया था, कल रात को टच किया था। और आज ये जेसीबी कर रहा है काम। ये देखो, पता नहीं कि मिट्टी क्यों निकाल रहे हैं इनको। शायद से कहीं इधर फिर से एक बार रोड रोलर आने वाला है। शायद से कहीं इसने रोड रोलर वाली एरिया ही निकाल दी है, क्योंकि इधर रोलर आया था, चढ़ा था इसके ऊपर, लेकिन अभी ये इसको उखाड़ रहा है। पता नहीं क्यों, शायद से रोड थोड़ा सा मतलब काम गलत हो गया होगा। अब फिर से रोड बनाने वाले होंगे। आप लोग देख ही सकते हो, पर मेरे बिल्डिंग के सामने ही खड़ा है। आप लोग देख ही सकते हो। बाकी यहाँ पर मिट्टी उठाता है। लास्ट टाइम मैंने एक्सकेवेटर का निकाला था, तो हुंडई कंपनी का, और एक जेसीबी है, जेसीबी कंपनी का है। मजाक लग रहा होगा आप लोग, बाकी देख नहीं सकते हो। ये कुछ इस तरीके का होता है। मैंने आपको कल रात को बताया होगा कि ये मशीन किसी को नहीं पता होगा, तो ऐसा होता होगा, मुझे तो नहीं पता, लेकिन बहुत से लोगों को पता है कि जेसीबी मशीन असल में होती है या फिर नहीं। और आवाज़ बहुत तगड़ी आ रही क्योंकि बहुत पास है। तो पता नहीं, ठंड से हाथ को मिट्टी से निकालता है। गाइस, इसका सबसे मुश्किल पार्ट होता है इसके हाथ को धोना, क्योंकि मिट्टी में काम करता है ना। मिट्टी में अगर पूरा हाथ ही भर जाता है इसका लोहे का, तो धोने में सबसे हार्ड होता है हाथ। आप लोग देख सकते हो, सामने वाला हाथ है, पीछे वाला हाथ है। मैंने कहा इस हाथ को आपको कल हाथ लगा के दिखाया था। ये देखो कैसे मिट्टी डालते हैं। मजा आता है ये देखने में। पूरा ठंडा, पता नहीं क्या करता है। इधर इसके सीढ़ियाँ वगैरह होते हैं और अंदर ड्राइवर अंकल आप लोग देख ही सकते हैं। सीट कुछ इस तरीके की होती है, ब्रेकर वगैरह, और सीट ड्राइवर अंकल ने हुआ है। अब रेस जो थी वो बंद होते थे, मतलब ऐसा लगा दिया। अब शायद से जैसे भी बंद होने वाले, क्योंकि ड्राइवर अंकल सामने। अरे भाई, ये ऊपर हो गया, अब ये उठेगा, ये उठ गया। अब जैसे भी बंद होने वाला है शायद से। मैं आपको इसका नहीं आगे जाने वाले शायद से। क्या करेगा देखते हैं। अरे चला गए। अरे गाइस, ये तो जा रहे हैं अब। ये बाय बाय, फिर से आना एक बार। सो गाइस, जो जेसीबी कर आया था वो अभी यहाँ से जा रहा है।